children, welcome back to session 5 of chapter 9. In fact, it is 4th. Okay, linear equation in 2 variables. Alright, now we are going to see example 5. Okay, of textbook. What is the question here? Given the point 1, 2, ordered pair. It will be in the Cartesian coordinate plane. Find the equation. Find what? Equation. Of a line on which it lies. Pehle ye statement samajhne ki koshish karo. Now, here is the Cartesian coordinate plane. Barabar samajhiye isko. This is origin 1, 2, 3, 4 and so on. 1, 2, 3, 4, 5. All right, this is y, and this is y dash. This is x, x dash. -1, -2, -3, -4. -1, -2, -3, -4, -5, and so on. Yes. Which point is in the plane? 1 and 2. X coordinate is 1, it's here. Y coordinate is 2, it's here. So that point is going to be here. Am I right? Yes. This is point representing ordered pair 1, 2. I think now you will understand the question. Given the point representing ordered pair 1, 2. Here is the point A. Let me call this is point A. Alright, which is represented by ordered pair 1, 2. Alright. Find the equation of line on which it lies. Now tell me, kaun si line pe ye point hai? Okay, let me ask you in different way. How many lines pass through point A? How many lines you can draw which are passing through point A? Abhi correct answer hai, koi two bol raha tha. Infinite line. Ek line yahan se main ruler dekh ke draw kar sakta hu, dusri draw kar sakta hu, tisri. I can draw infinite lines passing through point A. So point A lies on which line? Infinite lines. There are infinite lines on which point A lies. Abhi to ek bhi line draw nahi ki hum logo ne. Alright, abhi ek bhi line humne draw. But there are infinite lines on which point A lies. Aapko kya karna hai? Give the equation. Find the equation. Abhi koi bhi straight line ho. It is actually graph of a linear equation in two variables. A straight line is a graph of linear equation in two variables. Do you know that? Yes. Okay. Now what is the standard form of linear equation in two variables? AX plus BY plus C is equal to zero. Alright. This is standard form of linear equation in two variables. ऐसे कितनी लाइन होगी जिसके ऊपर पॉइंट ए है? इनफाइनाइट है ना. सो कितने इक्वेशंस होंगे? इनफाइनाइट. लेकिन आपको एक देना है, आपको कोई एक इक्वेशन देना है. अच्छा, नाउ दिस पॉइंट रिप्रेजेंटेड बाय ऑर्डर पे 1, 2 लाइज ऑन दिस लाइन. इट लाइज ऑन द लाइन. That means it is a solution of that line. X equal to 1 and y is equal to 2. Iska matlab ye nikalta hai. This point lies on the line. So x equal to 1 and y is equal to 2 is solution of that equation. Abhi equation ye hai. Standard form. Solution x equal to 1 or y equal to 2. बहुत सारा कैलकुलेशन करना पड़ेगा.
बहुत सारा कैलकुलेशन करना और राइट ए और बी की वैल्यू हम पॉकेट से निकालेंगे और सी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, या ए बी और सी एक्स और वाई की वैल्यू हमारे पास है, वी डोंट नो व्हाट आर द वैल्यूज ऑफ ए बी एंड सी विच इज सेटिस्फाइंग द इक्वेशन। हमारे पास ए बी और सी कोई भी वैल्यू हो सकती है, सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, उसमें से कोई भी दो वैल्यू मैं पसंद करूंगा। टेक इट, बोलो बोलो, ए इज इक्वल टू वन एंड बी इज इक्वल टू टू, इक्वेशन वन गिव्स, इक्वेशन वन गिव्स। एक चीज हम लिख लेते हैं पहले, x इक्वल टू वन एंड y इज इक्वल टू टू इज सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन, ये सॉल्यूशन बना करें, बिकॉज दिस पॉइंट लाइज ऑन द ग्राफ रिप्रेजेंटिंग दिस लिनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। ये थोड़ा समझना कठिन है, देखेंगे और कुछ सम्स करेंगे तो पूरा समझ में आ जाएगा। सो x इक्वल टू वन एंड y इक्वल टू इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन। ओके, सो नाउ आई एम गोइंग टू टेक a एंड b एंड फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ c। चलिए इक्वेशन बोलो, a की वैल्यू इनटू x की वैल्यू प्लस b की वैल्यू टू और y की वैल्यू प्लस c की वैल्यू, वही तो टारगेट है, हमें जानना है c, सॉरी c या c c रहेगा इज इक्वल टू जीरो, वन प्लस फोर प्लस सी इज इक्वल टू जीरो, सो फाइव प्लस सी इज इक्वल टू जीरो, सी इज इक्वल टू माइनस सी इज इक्वल टू माइनस। अब हमारा पहला इक्वेशन मिल गया, दस वन गिव्स वन ए, क्या है वन इन टू एक्स, एक्स की वैल्यू नहीं डालेंगे आप, प्लस बी वाई, बी क्या है और वाई, प्लस सी, सी की वैल्यू क्या है माइनस वाई इज इक्वल टू जीरो। फिर हमको सिर्फ ए बी और सी की वैल्यू डालनी है, एक्स और वाई को हमको पता है एक्स इक्वल टू वन है और वाई इक्वल टू टू है, बट दैट वैल्यू वी आर नॉट गोइंग टू पुट। बोलिए देखो, या वन एक्स, सो सिंपली एक्स प्लस टू वाई माइनस फाइव इक्वल टू जीरो, दिस इज सेकेंड वन, दिस इज सेकेंड वन एंड दैट इज द इक्वेशन ऑफ लाइन ऑन विच दिस ऑर्डर देयर वन टू लाइन्स। समझ में आई बात? लेकिन ऐसी लाइन्स कितनी होती है, तो इक्वेशंस भी कितने होंगे, ये तो एक लाइन का इक्वेशन बना, सॉरी फाइनाइट इक्वेशन निकालना पड़ेगा, नहीं यहां सिर्फ क्वेश्चन पूछा है हाउ मेनी सच इक्वेशंस आर देयर, ऐसे कितने इक्वेशंस आएंगे, क्योंकि ये जो इक्वेशन आया एक पर्टिकुलर लाइन का आया विच पासिस थ्रू पॉइंट ए अथवा ऑन विच पॉइंट ए लाइज, नाउ यू नो देयर आर इनफाइनाइट लाइंस ऑन विच पॉइंट ए लाइज, सो इक्वेशन भी इनफाइनाइट होंगे। वंस अगेन हम ये क्वेश्चन को समझेंगे, गिवन द पॉइंट वन टू, गिवन द पॉइंट कहां होता है पॉइंट ऑर्डर पेयर वाला, कोऑर्डिनेट कार्टेशियन कोऑर्डिनेट प्लेन में, सो मैंने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट पॉइंट में ऑर्डर पेयर वन टू को रिप्रेजेंट किया बाय पॉइंट ए। अच्छा, फाइंड द इक्वेशन ऑफ लाइन, फाइंड द इक्वेशन ऑफ लाइन ऑन विच इट लाइज, ये पॉइंट ए जिस लाइन पे होगा उस लाइन का इक्वेशन दो। ऐसे कितनी लाइन होगी जिसके ऊपर पॉइंट ए इनफाइनाइट, हमने सिर्फ एक ढूंढा है, और ढूंढना हो तो हम ढूंढ सकते हैं, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये एरो मारा ना, ओके यहां यहां ठीक है, अब यू हैव टू चेंज द वैल्यू ऑफ ए एंड आई राइट, आई राइट हियर ए की ए इज इक्वल टू, मैंने सेम रखा
बट आई एम टेकिंग बी इक्वल टू जीरो एंड बी इक्वल टू उसको बदल दिया राइट इक्वेशन वन गिव्स मुझे किसकी वैल्यू ए और बी की वैल्यू मैंने खुद चूज की और मुझे किसकी वैल्यू ढूंढनी है सी मतलब उस वक्त एक्स और वाई की वैल्यू आपको डालनी होगी चलिए व्हाट इज ए वन एक्स वन प्लस बी जीरो वाई टू प्लस सी इज इक्वल टू जीरो सो वन प्लस सी इज इक्वल टू जीरो सो सी इज इक्वल टू माइनस ओके नेक्स्ट इक्वेशन इज ए की वैल्यू सो वन एक्स प्लस बी की वैल्यू जीरो वन प्लस सी की वैल्यू इज इक्वल टू सो वन एक्स और ये माइनस वन ये तो जीरो हो गया इज इक्वल टू जीरो दिस इज योर सेकंड इक्वेशन लाइन एक्स माइनस वन विल पास थ्रू दिस एक्स माइनस वन इक्वल टू जीरो सर ये तो लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल है अरे भाई इट्स अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल एज वेल आप बता सकते हैं वो वाई मिसिंग है क्योंकि उसका कोएफिशिएंट जीरो है और आप समझ सकते हैं इसका कोएफिशिएंट जीरो है आर यू गेटिंग मी सर मुझे और लाइन मतलब एक और इक्वेशन बनाना बनाओ जितना चाहे बनाओ राइट टेकिंग सर ये ए और बी की वैल्यू क्यों लेते हो बी और सी की वैल्यू ले लो मैं लेता हूं टेकिंग बी इज इक्वल टू बोलो कुछ भी बोलो टेकिंग बी इज इक्वल टू फाइव एंड सी इज इक्वल टू एट जितना बड़ा लोगे उतना आप भी फ्लैट हो जाओगे यार देखा चलो इक्वेशन वन भाई बी और सी की वैल्यू मैंने डाली मेरे पॉकेट से मैंने निकाली तो किसकी वैल्यू मिलेगी कि एक्स और वाई तो सॉल्यूशन है ही वो तो हम डाल सकते हैं चलो इक्वेशन वन गिव्स ए ए क्या ए को ढूंढना है एक्स एक्स क्या वाई प्लस बी क्या लिया आई इंटू वाई क्या है प्लस सी क्या लिया इज इक्वल टू चलिए ए प्लस टेन प्लस एट इज जीरो therefore a plus 18 is 0 so a is minus 18 so equation 1 is bataiye a ki value minus 18 fir x wo to x hi rahega b ki value 5 so plus 5 plus c that is plus 8 equal to 0 एज अ रूल पहली टर्म नेगेटिव नहीं होनी चाहिए सो आई मल्टीप्लाई माइनस वन ऑन बोथ साइड मेरा टारगेट ये फर्स्ट टर्म को पॉजिटिव बनाना है सो आई मल्टीप्लाई माइनस वन लेकिन माइनस वन मल्टीप्लाई करोगे तो सबको लगेगा बोलो ये क्या हो गया प्लस एट प्लस फाइव आई क्या हो गया माइनस फाइव प्लस एट माइनस वन से मल्टीप्लाई हो गया माइनस जीरो माइनस वन से मल्टीप्लाई होते उसको कुछ फर्क नहीं पड़ा जीरो इंटू एनीथिंग इज जीरो So this is your children third equation number 4 और equation बनाना चाहोगे बना सकते हैं आप बना सकते हैं सर अगर जैसे उधर a का 1 है हम 2 ले मतलब 2 आया तो उधर नीचे 2 डिवाइड हो जाएगा क्या a 2a minus 18 2a minus 18 this boy is asking me suppose sir ऐसे minus 2a is equal to 18 आया तो हमें आगे क्या करना है तो पहले तो नेगेटिव टर्म है सो मल्टीप्लाई माइनस वन ऑन बोथ साइड सो ये माइनस वन मल्टीप्लाई करने से प्लस हो जाएगा और प्लस माइनस 18 हो जाएगा एंड नाउ ये 2 इज मल्टीप्लाई विद ए इफ यू चेंज द साइन इट विल डिवाइड सो ए इज इक्वल टू माइनस 18 अपॉन 2 एंड दैट विल बी 9 इफ यू कैंसिल राइट समझ में आया यस कैन वी डू वन मोर सम ऑफ दिस टाइप और यू अंडरस्टूड ओके देन I'll just end up the session here. All right? So, see you in the next session. Till then, goodbye. Have a nice day.